नाम लक्ष्य अहिरवार है। मैं टटम से हूँ रोपर और मैं एक हेल्थ संस्था में काम करती हूँ। जो कि हमने दादी को ये दोनों दवाई प्रोवाइड करवाई, एक तुलसी और एक मैलिक। तो दादी को जुकाम और खांसी की प्रॉब्लम थी, तो दादी ने चलो दादी से पूछते हैं कि दादी को क्या कैसा आराम मिला है, कितने परसेंट रिजल्ट हुआ है। तो दादी जी आप पहले अपना नाम बताइए कि आप कहाँ से हो। और कहाँ से हो आप? उस साइड थे, कौन साइड? और वैसे यहाँ पर समस्या कहाँ थी? बस वो जुकाम हो जाता है। कितने दिन से हैं? बहुत दिन से। तो आपने दवाई नहीं करवाई? करवाई है राजी का हम जो हाँ तो ये बनो हेल्थ इशू समस्या है तो हम लोगों से संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू।